जब ये आदमी नदी में तैर रहा होता है और अचानक उसकी नजर एक रेयर रॉक होल फॉर्मेशन पर पड़ती है, जिसे देखते ही वो काफी एक्साइटेड हो जाता है। पत्थर के अंदर एक गहरा छेद जो पूरी तरह छोटे पत्थरों और रेत से भरा होता है। वो बिना टाइम वेस्ट किए तुरंत उसे साफ करना शुरू कर देता है और अच्छी बात ये होती है कि उसके पास सही टूल्स भी होते हैं। लेकिन जैसे ही वो ऑलमोस्ट नीचे तक पहुंच जाता है, वो रेत को सीधा नदी में फेंकना बंद कर देता है। अब वो बहुत ध्यान से उस छेद से निकलने वाली हर चीज को एक मेटल पैन में जमा करने लगता है। फिर वो धीरे धीरे रेत और छोटे पत्थरों को धोना शुरू कर देता है। जैसे ही रेत हटने लगती है, पैन के बिल्कुल नीचे छोटे छोटे गोल्ड के पार्टिकल्स चमकने लगते हैं। ये आदमी असल में एक गोल्ड प्रोस्पेक्टर है और वो छेद एक नेचुरल गोल्ड ट्रैप था।